हेलो गाइस, कैसे हो आप सब दोस्तों। एक बार फिर से स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। आज की वीडियो में इन सब क्रैकर आपको स्टेज दिखाने वाले बताने वाले कि किस किस प्राइस में हमको ये पड़े हैं। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर जो न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइस सबसे पहले आपको मैं दिखाने वाला हूँ पेंटा की हमारे पास मिसाइल्स आप देख सकते हो, ये है जिनकी हमने टेस्टिंग भी कर रखी है वीडियो में। तो हमको पड़ी 90 रुपीज़ की। इसके दो बॉक्सेस हैं हमारे पास, तो एक तो अनबॉक्सिंग किया हुआ है, एक ये हमको 90 रुपीज़ की पड़ी है। आप देख सकते हो पेंटा मिसाइल काफ़ी बढ़िया और स्काई शॉट है ये। तो नेक्स्ट में हमारे पास है रिमझिम के फ्लावर पॉट्स, जिनकी प्राइस है 80 रुपीज़। आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया फ्लावर पॉट्स। मटकान आ रही है दोस्तों, आपको दिखाता हूँ मैं खोल के इनको। ये देखिए 5 पीसेस आते हैं इसमें और हमको पड़ा ये 80 रुपीज़ का बॉक्स एक, जिसके हमारे पास पूरे 5-6 बॉक्सेस हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट में हमारे पास ये TWOSOUND है, जो कि ऊपर जाके फटता है। स्काई शॉट है छोटा वाला, ये एक बार नीचे फटेगा एक ऊपर फटेगा। तो इसकी प्राइस है 240 रुपीज़। आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है और इसमें 10 ऐसे आए हैं। आप देख सकते हो एक में 5 पीसेस है और वैसे 10 है, तो 240 रुपये का हमको पड़ा है। काफ़ी बढ़िया स्काई शॉट है छोटा। तो भाई नेक्स्ट में हमारे पास है टॉकिंग टॉम की चुटपुट। काफ़ी बढ़िया चुटपुट है, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है इनकी। और दोस्तों 40 रुपीज़ का हमको एक बॉक्स पड़ा है। इसके हमारे पास 5 पीसेज है, आप देख सकते हो 5 बॉक्सेस हैं। 40 रुपीज़ का एक, और काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है इन चुटपुट की। इसकी भी हमने टेस्टिंग कर रखी है वीडियोज़ में, आप देख सकते हो वीडियोज़ में इसकी भी टेस्टिंग हमने कर रखी है। तो भाई नेक्स्ट में हमारे पास ये कॉक ब्रांड की लड़ी टर्की, आप देख सकते हो यहाँ पे टर्की बना हुआ है, लिखा हुआ है। तो इसका प्राइस हमको पड़ा है 240 रुपीज़। काफ़ी बढ़िया लड़, आप देख सकते हो इसका साइज़ भी काफ़ी बढ़िया है और वेट में भी काफ़ी है ये, और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है इसकी। 240 रुपीज़ हमको प्राइस पड़ी है, काफ़ी ठीक प्राइस है इसकी। और सारे क्रैकर्स हमको चीप प्राइस में मिले, आप देख सकते हो। तो आपको नेक्स्ट में हम दिखाने वाला हूँ गोल्डन आइस स्काई शॉट्स। आप देख सकते हो ये वाली स्काई शॉट है गोल्डन आइस। तो आपको एक इसमें खोला है एक, तो इसमें हमारे पास एक ओपन बॉक्स पड़ा है। इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, जो कि रेड स्काई लिखा हुआ है इस पर। और इसकी प्राइस हमको पड़ी है 180 रुपीज़ स्काई शॉट की, जो कि 12 साउंड है। आप देख सकते हैं वाले 80 रुपीज़ का एक बॉक्स पड़ा है। और ये देख सकते हो अंदर से कुछ इस तरह से है, ये काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है अंदर से। और ये सोनी का है दोस्तों, आप देख सकते हो। ओनली 180 रुपीज़ में हमको एक बॉक्स मिल रहा है। काफ़ी बढ़िया प्राइस है और काफ़ी बढ़िया क्वालिटी होती है। सोनी क्रैकर से तो काफ़ी बढ़िया होगा ये। तो दोस्तों नेक्स्ट में हमारे पास ये बुलेट का बाप, जो कि ये देख सकते हो बुलेट पम्प्स है और यहाँ पे लिखा हुआ टावर सुपर फ्लैश बुलेट। आप देख सकते हो बुलेट का बाप की ब्रांडिंग यहाँ पे छपी हुई है कुछ इस तरह। काफ़ी बढ़िया बुलेट है ये और यहाँ पे टावर कंपनी का ये। तो एक बॉक्स की हमको प्राइस पड़ी है 40 रुपीज़। और आप देख सकते हो अंदर कुछ इस तरह से बुलेट है इसके अंदर, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के लग रहे हैं। और इसकी फ्यूज़ भी आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की है। तो 40 रुपीज़ का एक बॉक्स पड़ा है। 5 बॉक्स हमारे पास अभी अवेलेबल है, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है इनकी भी। तो गाइस नेक्स्ट में हमारे पास है सुपर ड्यूलेक्स जमीन चक्कर। आप देख सकते हो मरकरी की है, आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी है इन चक्कर की। तो एक बॉक्स आपको दिखाता हूँ मैं खोल के। ये देख सकते हो आप कुछ इस प्रकार से इसमें चक्री आ जाती है और काफ़ी बढ़िया स्पिनर्स है, ये देख सकते हो। और नीचे जो सपोर्टर है घुमाने वाला वो भी प्लास्टिक का है और काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की होगी ये। तो एक बॉक्स की हमको प्राइस पड़ी है 140 रुपीज़। काफ़ी बढ़िया ये आप देख सकते हो सुपर ड्यूलेक्स, और काफ़ी बढ़िया प्राइस में हमको मिल चुके हैं। 3 बॉक्स हमारे पास अभी अवेलेबल है इसके। तो गाइस नेक्स्ट में हमारे पास ये रॉकेट, आप देख सकते हो दुर्गा श्री के रॉकेट सही है। और ये रॉकेट बॉम्ब है, इसमें ऊपर भी जाएगा और बॉम्ब भी फटेगा। तो आपको दिखाता हूँ मैं ओपन करके एक बॉक्स को। ये देख सकते हो कुछ इस प्रकार से रॉकेट है और साइज़ भी काफ़ी ठीक ठाक है, नॉर्मल साइज़ में है ये। एक बॉक्स की हमको प्राइस पड़ी है 35 रुपीज़ और काफ़ी बढ़िया प्राइस में हमको मिल चुके हैं। 5 बॉक्सेस अभी अवेलेबल है इनके। तो काफ़ी बढ़िया रॉकेट्स है ये भी, दुर्गा श्री के हैं और काफ़ी चीप प्राइस में हमको मिल चुके हैं। तो नेक्स्ट में हमारे पास जो रॉकेट है वो कॉक की विसलिंग रॉकेट, आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया विसलिंग रॉकेट है ये। और इसकी एक बॉक्स की हमको प्राइस पड़ी है 65 रुपीज़, आप देख सकते हो। और पूरी पैकिंग है ये अभी कुछ इस तरह से आती है और काफ़ी बढ़िया पैकिंग आती है इसकी, आप देख सकते हो। और ऊपर में कुछ इस तरह से हमको देखने के लिए मिल जाता है। और काफ़ी बढ़िया रॉकेट है, इसमें ऊपर जाके विसल भी बजती है। 65 रुपीज़ का एक बॉक्स है, काफ़ी चीप प्राइस है। तो गाइस नेक्स्ट में हमारे पास है टॉप 10 स्काई शॉट। आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया स्काई शॉट है, टॉप 10 स्काई शॉट है। और यहाँ पे कुछ ब्रांड कुछ छपा हुआ है ऐसे कुछ, और काफ़ी बढ़िया स्काई शॉट होने वाले हैं। मैं आपको खोल के दिखाता हूँ एक बॉक्स। ये वाले खोल लेते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं अंदर से किस तरह से हमको मिलते हैं। तो अंदर से कुछ इस तरह से देखने के लिए हम मिलते हैं, अलग अलग कलर्स में है। यहाँ पे येलो है, पिंक है, ग्रीन है, ब्लू है, रेड है। तो 5 डिफरेंट टाइप्स में मिल जाते हैं। टॉप 10 यहाँ पे लिखा हुआ है।
काफ़ी बढ़िया। और इस एक स्काई शॉट की बॉक्स की प्राइस है 170 रुपीज़। काफ़ी बढ़िया प्राइस में मिला है, काफ़ी चीप प्राइस है इसकी। इसके 2 बॉक्स हमारे पास अभी अवेलेबल है। ठीक है, नेक्स्ट में हमारे पास है ये बुलेट्स, छोटे बुलेट है और काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के बॉक्सेस भी काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के लग रहे हैं। आप देख सकते हो बुलेट, ये कुछ इस तरह पांडा की फ़ोटो छपी हुई है, कुछ ब्रांड छपा हुआ है यहाँ पे और कुछ इस तरह से। ये एक बॉक्स की प्राइस है 40 रुपीज़। काफ़ी बढ़िया है, ये देख सकते हो आप, और काफ़ी अच्छे क्वालिटी के हैं। 5 बॉक्स हमारे पास अवेलेबल है, एक 40 का है, आप देख सकते हो। काफ़ी बढ़िया बुलेट होने वाले हैं ये भी। फिर गाइस हमारे पास है अनिल का स्काई शॉट 10 का दम, आप देख सकते हो। काफ़ी बढ़िया स्काई शॉट है ये अभी तक का अनिल का स्काई शॉट, मिनी स्काई शॉट आप देख सकते हो। और ऊपर जाके भी काफ़ी बढ़िया तरीके से फटता है, कलर अच्छी तरीके से निकलते हैं इसमें। तो एक बॉक्स हमारे पास ओपन हुआ, खोलते हैं इस बॉक्स को। कुछ इस तरह से स्काई शॉट है, काफ़ी सबसे बेस्ट स्काई शॉट लगते हैं मेरे को ये। और ऊपर जाके भी काफ़ी बढ़िया कलर देते हैं ये। तो इसकी एक बॉक्स की प्राइस है 180 रुपीज़ इसकी भी। और अनिल के ओरिजिनल है, आप देख सकते हो। यहाँ पे चिप भी लगी, अनिल ओरिजिनल लिखा हुआ है यहाँ पे। 180 रुपीज़ का बॉक्स पड़ा है ये एक। तो गाइस नेक्स्ट में हमारे पास है ये वाली रेड शोवर, जिसका बॉक्स यहाँ पे पड़ा हुआ, और एक बॉक्स हमारे पास है। 3 बॉक्सेस हैं और इसकी प्राइस है 140 रुपीज़। और ओपन करके दिखाता हूँ, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की आ रही है, देखते हैं ओपन करके। और काफ़ी वेट भी है इनका ज़्यादा, और 5 पीस हमको देखने को मिल रहे हैं। काफ़ी बढ़िया साइज़ है इनका, आप देख सकते हो साइज़ भी, और क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया लग रही है, आप देख सकते हो। रेड शॉवर टॉवर कंपनी का ये 140 रुपीज़ का एक बॉक्स पड़ा है। 3 बॉक्स हमारे पास अवेलेबल है। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले लाइक तो कर दीजिए वीडियो को। आगे हम बताते हैं अगले क्रैकर्स की प्राइस। तो नेक्स्ट में हमारे पास ये 3 स्काई शॉट है, जो कि छोटे वाले स्काई शॉट है। 12 शॉट है, आप देख सकते हो। 12 कलर्स लिखा हुआ है इस पर, और तीनों अलग अलग है, आप देख सकते हो। ये दोनों सेम है, ये कुछ अलग सा है अलादीन 12 शॉट। और तीनों की प्राइस हमको पड़ी है 80 रुपीज़ का। काफ़ी बढ़िया स्काई शॉट, आप देख सकते हो। अलादीन कुछ लिखा हुआ है और काफ़ी बढ़िया स्काई शॉट है। इसकी भी टेस्टिंग आपको अगली वीडियो में दिखाएंगे, जब भी वीडियो बनाएंगे टेस्टिंग की। तो काफ़ी बढ़िया स्काई शॉट है। 80 रुपीज़ का एक बॉक्स पड़ा है। 3 बॉक्स हमारे पास है अभी। फिर गाइस हमारे पास है यहाँ पे ये वाले फ्लावर पॉट, जो कि छोटे वाले नॉर्मल साइज़ के फ्लावर पॉट है, आप देख सकते हो। यहाँ पे कुछ ऐसा है, इसका बॉक्सेस 5 पीसेस है हमारे पास। 35 रुपीज़ का एक बॉक्स है, और काफ़ी बढ़िया इनकी प्राइस हमको मिली है। 5 बॉक्सेस है। तो कैसे, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, और जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना। नीचे लाल का बटन होगा, आपको उसको दबा के सब्सक्राइब करना, और पास में बेल आइकन मिल जाएगी आपको, उसको दबाओगे, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो बहुत सारे स्टैश आने वाले क्रैकर्स के, उनको देखना ना भूले। चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को, और मिलते हैं ऐसे को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद। और दोस्तों सेकंड चैनल का मैंने लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, उसको भी जरूर से सब्सक्राइब करें, उस पर काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली क्रैकर्स की। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।